और ये देखण के इमरान खान जदों उन्होंने पावर ली प्राइम मिनिस्टर बने सो जिहड़ी पहली उन्हां दी इनॉगरल स्पीच सी जे एक कदम भारत अगे आएगा असी दो कदम अगे आवांगे और असी ये देखते हैं भी भारत की होस्टिलिटी किस हद तक गई किवें उन्होंने उन्हां दी सॉवरनिटी वायलेट की बालाकोट के बहाने और वो ये समझते हैं सारी गल नूं कि साढ़े हक जां हित दे विच की है पर जदों भारत नाल संबंधा की गल करदे आ इमरान खान उन्होंने जिहड़ा इस रशिया टूडे के इंटरव्यू च किया उहदे च उन्होंने कहा कि भई आई वुड लव टू डिबेट विद नरेंद्र मोदी ऑन टीवी पर एक चैलेंज वांग सी और हुण तुसीं देखो जिहड़ी जर्नलिज्म की स्मार्टनैस हुंदी उह बीबी रशियन टीवी दे कहिंदे उह वी विल लव टू होस्ट इट वो जानते हैं कि मिलिट्री कन्फ्लिक्ट चो मसले हल नहीं होंगे तो जेडे जंग राही मसले हल करना चाहते हैं उन्होंने दुनिया का इतिहास चंगी तरह नहीं पढ़िया। दर्शकों ब्रेक तो बाद सब का भरपूर स्वागत है। सो व्यूअर्स हुण आपां पाकिस्तान ते भारत दे हवाले नाल गलबात करन जा रहे हैं कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने अपना रूस दौरा शुरू करने तो पहला रूस के सरकारी चैनल रशिया टूडे नूं दित्ते एक इंटरव्यू विच भारत के प्रधानमंत्री मोदी नूं टीवी डिबेट ਲਈ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਇਸ ਡਿਬੇਟ ਨਾਲ ਉਹ ਭਾਰਤ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮਤਭੇਦ ਦੂਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਗੇ। ਸੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ, ਦੇਖਣ ਸੁਣ ਲਈ ਐਂਡ ਲਿਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੇ? ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਿਕਲੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਈਟਰ ਨੇ, ਚੈਲੰਜ ਦਾ ਵੀ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕ੍ਰੈਡਿਟ 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਜਿਸ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਣਿਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਹਾਰੀ ਹੋਈ ਟੀਮ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਕਪਤਾਨ ਬਣ ਕੇ ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਜਿੱਤਿਆ। ਸੋ ਇਹ ਵੈਸੇ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਔਰ ਪਠਾਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇਨਹੈਰੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਡਿਫੀਕਲਟ ਵਕਤ ਹੋਏ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲੜਨ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਟਫ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਚੈਲੇਂਜ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹੈ ਔਰ ਜ਼ਾਹਰ ਹੈ ਵੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਫਾਈਟਰ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੰਪਲੈਕਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਨਫੀਓਰਟੀ ਕੰਪਲੈਕਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਘਰ ਕਿਉਂਕਿ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਫੈਮਿਲੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਸਿਵਲ ਸਰਵਿਸ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਔਰ ਜਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਨ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਆਕਸਫੋਰਡ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ, ਬੈਸਟ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ, ਗੋਰਿਆਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ, ਫਿਰ ਗੋਰਿਆਂ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਗੋਰਿਆਂ ਵਾਂਗ ਰਹਿਣਾ ਔਰ ਉਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ। ਸੋ ਕਿਸੇ ਦੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸੁਣ ਕੇ ਘਬਰਾਹਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਦੇਖ ਕੇ ਘਬਰਾਹਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦ ਵੀ ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਟਫ ਮੂਮੈਂਟ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਆਵਾਮ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਜ਼ ਏ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੁਣ ਆਲਮੋਸਟ 3.5-4 ਸਾਲ ਤੋਂ 3.5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਅਗਵਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਜੱਜ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਜ਼ ਏ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਸੀ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਉਣ ਵੇਲੇ, ਪਾਵਰ 'ਚ ਆਉਣ ਵੇਲੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਫਰੰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਜ਼ਾਹਰ ਹੈ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੰਸਰਨ ਤਾਂ ਰੋਟੀ ਕੱਪੜਾ ਮਕਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਮਹਿੰਗਾਈ, ਦੂਸਰੇ ਇਸ਼ੂ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਗੱਲ ਜਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਨੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੀ ਕਮਿਟੀ 'ਚ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਨਪੁੱਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਨੇ ਕਿ ਡਿਪਲੋਮੇਸੀ ਦੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਨਾ ਕਿਹਾ ਜਾਏ, ਉਹ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪਸ਼ਟ ਅਪਰੋਚ ਰਹੀ ਜਿਵੇਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹੁੰਚ ਅਫਗਾਨ ਪਾਲਿਸੀ ਬਾਰੇ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਜੰਗ 20 ਸਾਲ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤਾਲਿਬਾਨ ਜਾਂ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜੀ, ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਜੰਗਾਂ ਨਾਲ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਪਠਾਣ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਡੰਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹੋ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾ ਲਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੇ ਵਿਲ ਫਾਈਟ ਬੈਕ, ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਟ ਕਰੋ। ਔਰ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਹੀ ਹੋਈ ਔਰ ਉਸ 'ਚੋਂ ਇਹ ਹੱਲ ਨਿਕਲਿਆ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਵਾਂ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦਾਨਾ ਇਨਸਾਫ ਪਸੰਦ ਲੋਕ ਹੋਣ ਔਰ ਇਹ ਦੇਖਣ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਵਰ ਲਈ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣੇ, ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨੋਗਰਲ ਸਪੀਚ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਔਰ ਲੇਟਰ ਔਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜੇ ਭਾਰਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚੰਗੇ ਸੰਬੰਧ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਮੇਤ ਗੱਲਬਾਤ ਰਾਹੀਂ ਹੱਲ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਜੇ ਇੱਕ ਕਦਮ ਭਾਰਤ ਅੱਗੇ ਆਏਗਾ ਅਸੀਂ ਦੋ ਕਦਮ ਅੱਗੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਹੋਸਟਿਲਿਟੀ
किस हद तक गई, किवें उन्होंने उन्होंने सॉवरनिटी वायलेट की, बालाकोट के बहाने, बालाकोट के जो असी गल करिए पुलवामा के हवाले, किवें भारत ने अल्टीमेटली ना सिर्फ जिहड़ा 5 अगस्त 2019 जम्मू कश्मीर के मामले यूनीलैटरली तो आर्टिकल 370 और सूबे का वजूद भी खत्म किया। हुण जदों तुसी नो मैटर किन्ना ये कही जाओ कि भी असी पीस लविंग है, असी पीसफुल, और रिपीटडली इमरान खान भारत के तो बहुत वड्डे एडमायरर ही नहीं, उन्होंने तो वक्त ही जिहड़ा वो बॉलीवुड के भी आते रहे भारत के वड्डे उन्होंने जमाने जदों अजे वो प्राइम मिनिस्टर जी तो बहुत पहला उन्होंने जिन्हें भारत के वड्डे आप की अदालत और एक करण थापर और ये वो इन्ह सारे फ्रीकुएंटली, और उन्होंने ये बिलीव सी कि भी साडा बहुत कुछ सांझा है इस खिते दे विच और गलबात राही मसले हल किए जाने चाहिए ने, कन्फ्रंटेशन या जंग, क्योंकि वो हिस्टरी के भी पोलिटिकल साइंस के भी स्टूडेंट है और वो ये समझते हैं सारी गल नूं कि साडे हक या हित दे विच की है। और जो बने उन्होंने जिते गलबात की पेशकश की, मोदी भी इधर सी प्राइम मिनिस्टर नाल ही, उन्होंने कहा भी जे असी लड़ना है और हिस्टोरिकली कि भाई ब्रिटेन और फ्रांस किवें हिस्टरी दे विच इन्हां दोनों की दे विच किन्नी राइवलरी रही है, इवेंचुअली उही यूरोप के मुल्क जिन्होंने दो वर्ल्ड वॉर्स किए उन्होंने वो कंधा भी चुकतियाँ, यूरोपियन यूनियन इहदे चों ही निकली है, बॉर्डरस भी नहीं रहे, तो उन्होंने कहा भी असी क्यों नहीं गलबात राही ये कर सकते, उन्हों का फर्म इस दे उत्ते रहा कि भाई डायलॉग इस नूं कीता जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पावर उधर उन्होंने लोगों के कोल आई जिन्हां ने पावर तक पहुँचने लई जिहड़ा हथकंडा अपनाया वो तो इस्लाम मुसलमाना की विरोधता और पाकिस्तान नाल होस्टिलिटी, नतीजे के तौर पर फिर ये तो हो नहीं सकता कि भी एक के नत्थ कढ़ाण नूं ते दूजा फिर नक् वढ़ाण नूं, इह तां नहीं हुंदा ना, उहदे तुसीं उही हुंदा। हुण मैं सारियां गल्लां इस बैकग्राउंड दे विच कीतियां ने कि इमरान खान साहब जिथे वो राइवल टीम नूं चैलेंज करना जाणदे ने उत्थे उन्होंने जिहड़ा इंटरव्यू इस्लामाबाद च दित्ता अपनी रशियन विजिट शुरू करन तो पहले, और जिहड़ा आरटी चैनल है रशिया टुडे ये उन्हां दा आलमोस्ट ऑफिशियल चैनल ही है, और जिहड़ी बीबी इंटरव्यू भी कर रही सी वो बड़ी एक्सपर्ट जिवें मैनूं उहदा अंदाज भी पसंद आया जिवें उन्हें और वैल उस खिते दी हिस्टरी, और मैनूं हैरानी है कि रशिया दी रूमी दे विच जां दूसरियां च की, उन्हें शुरू ही उत्थों रूमी दी कोट तो कीता सी कि भाई दुनिया च किस किस्म दे लोक ने, कौन की चाहुंदे ने स्पिरिचुअलिटी तो, ते फिर इमरान खान साहब भी उन्होंने कहा मैं तो खुद ही स्पिरिचुअलिटी च बिलीव करन वाला हां सूफी, और दूसरा उन्होंने कहा जी बच्चा पैदा होंदिया ये दो सवाल उहदे मन च हुंदे ने कि भी मैं क्यों जम्मिया, मेरी जिंदगी का मनोरथ की है, तो जां उन्हें यह हुंदा कि मौत मरण तो बाद की, इतों उन्होंने गल की उन्होंने लग्या भी ये तो बिल्कुल ही स्पिरिचुअलिटी की दूजे पासे, वो फिर उन्हें टर्न अराउंड किया। सो उन्होंने ही हैंडल द इंटरव्यू वेरी वैल, पर जदों भारत नाल संबंधा की गल करदे आ इमरान खान और ने जिहड़ा इस रशिया टूडे के इंटरव्यू किया उन्होंने कहा कि भाई आई वुड लव टू डिबेट विद नरेंद्र मोदी ऑन टीवी, कि भी ये जिहड़े मसले ने रिजॉल्व किए जा ओपन डिबेट, हालां प्रैक्टिकली तो कोई डिबेट्स के नाल मसले तो नहीं रिजॉल्व किए जाते, पर एक चैलेंज वांग सी। और हुण तुसीं देखो जिहड़ी जर्नलिज्म की स्मार्टनैस हुंदी उह बीबी रशियन टीवी दे कहिंदे ओ वी विल लव टू होस्ट इट, कि भाई साडी TRP वधाओ जे तुसीं करनी है डिबेट। हुण गल तो वह है भी मोदी और RSS जां उहनां दी नीयत वो तो कितने अखंड भारत ते की उन्हें, क्योंकि उन्होंने कोल तो है नहीं, लेकिन घट्टो घट ये भी है भी इमरान खान थ्रू इज हैट इन द रिंग, कि भी जिन्होंने कहते हैं टू कि भी हूँ चुक टू पिक द गौंटलेट, उन्होंने कहा भी आ जा मैदान दे विच। हुण इस सारे दे विच जिहड़ी गल उन्होंने कश्मीर के मुद्दे दे, हुण जिहड़ी रशियन एंकर है प्रोग्राम की वह भी नहीं सी चाहती भी गल अल्टीमेटली, क्योंकि रशिया दे इंडिया दे नाल संबंध जिस लैवल दे रहे ने तो वो तो उन्होंने मैं उन्होंने सैटेलाइट कंट्री कहना हुंदा, तुसी प्री 90 पीरियड च सोवियत यूनियन दे टुटण तो पहला देखो कि इंडिया ने ज़्यादा वार अमरीका दे खिलाफ वोटिंग की है UN च दैन अमरीका दे अपने मुकाबले च भी है ना, और क्योंकि दैन रूस के मुकाबले कि इंडिया इज़ वोटिड मोर टाइम्स अगेंस्ट यूनाइटेड स्टेट्स दैन सोवियत यूनियन इट्सैल्फ।
हूँ उस लैवल के उत्ते और हथियार भी उन्होंने वेचने ने। सो बीबी का यतन सी कि भी एंटी इंडिया बहुता ना बने, वह डक डुक लेंदे सी, बट इमरान खान भी जी है अपनी गल जी कर जाते सी। और उन्होंने भी कहा कि भी देखो अल्टीमेटली जोड़े मसले ने गलबात राही हल होंगे ने। एग्जैक्ट कोट है, आई एम नॉट ए बिलीवर इन मिलिट्री कन्फलिक्ट्स, आई बिलीव द सिविलाइज सोसाइटीज रिजॉल्व द डिफरेंस थ्रू डायलॉग्स एंड कंट्रीज दैट रिलाई ऑन मिलिट्री कन्फलिक्ट्स हैव नॉट स्टडीड हिस्टरी प्रॉपरली। कि जिन्हें जोड़े तारीख के स्टूडेंट ने वो जानते हैं कि मिलिट्री कन्फलिक्ट चो मसले हल नहीं होंगे, तो जोड़े जंग राही मसले हल करना चाहते ने उन्होंने दुनिया का इतिहास चंगी तरह नहीं पढ़िया। और उन्होंने कहा कि भी मैं तो हमेशा ही इंडिया दे नाल पीसफुली गलबात राही मसले हल करन दी गल कीती, बट ही हाउएवर रिग्रेटेड दैट इंडिया डिड नॉट रिस्पोंड पॉजिटिवली टू हिज ओवरट्योर्स। सो असी समझते हैं कि भाई इस सारे दी बैकग्राउंड्स गलिए गल कर लिए नहीं भी इंडिया जे ये समझे कि जी असी जम्मू कश्मीर का मसला ही खत्म करता है, ना रे बांस ना वजे बंसरी, ये नहीं है। सांझा मुल्कां दे विच जिहड़ियां ने वो रहणियां भी ने। हुण जदों असी ये देखते हैं खबर कि जिहड़ा हुण जिहड़ी इंडस वाटर ट्रीटी दे थल्ले साल दे विच जिहड़ी है वो एक एनुअल मीटिंग हुंदी है, इस बार जिहड़ी इंडस पहली मार्च तो 3 मार्च तक जिहड़ी है वो पाकिस्तान दे विच होएगी और इंडिया दा डेलीगेशन जा रहा हुण इंडस वाटर ट्रीटी दे उत्ते सारा पार्ट खड़े। तो जिस जम्मू कश्मीर नूं गलबात राही इमरान खान जिस मसले नूं हल करना चाहते ने और हुण तां कहिंदे डिबेट ते हल कर लैने, उत्थे चल की रहा उह तां खबरां नहीं आंदियां, पर हुण इन्हां दे हथ पैर फुलन लग गए ने इंडिया दे। और ये खबर मैं जिहड़ी हुण पढ़न लगा ये वाकई हथ पैर फुलाउण वाली है जे ये ठीक है। कि बहुत बारी ये प्रांट भी करते हैं क्योंकि अल्टीमेटली जो अफगानिस्तान राही कश्मीर च होण दी गल है पाकिस्तान दे सिर मढ़ने, कश्मीर अल्ट्राज पॉसिबली पोजैस आर्म्स लैफ्ट बाई US इन काबुल इंटेलीजेंस, 8 इरीडियम सैटेलाइट फोन्स वर फाउंड एक्टिव इन वैली ऑन February 13th। उन्हें खबर है कि भारत दियाँ खुफिया एजेंसियाँ शक कर दियाँ ने कि जेडे हथियार सफिस्टिकेट और असला अमरीका अफगानिस्तान दे छड़ के आया वो पाकिस्तान बैक्ड टैररिस्ट ने अफगानिस्तान तो कश्मीर दे विच पहुँचा दिता है। और उन्होंने कहा कि भी हुणे ही पिछे जे जड़े ने 8 इरीडियम सैटेलाइट फोन मिले ने कश्मीर, जेडे बहुत सफिस्टिकेट सिर्फ अमरीकना कोण सी अफगानिस्तान चो आए, और इरीडियम सैटेलाइट फोन ने ये 13 फरवरी नूं एक्टिवेट किए गए कश्मीर वैली च, और ये 8 कम्युनिकेशन सिस्टम जड़े ने नाल दी नाल साइमल्टेनियसली एक्टिव होए, जिन्हां च बड़गाम बैंडीपुरा गेंडरबैल कुपवाड़ा पुलवामा बारामूला, और ये पुलवामा टैरर अटैक दी 14 फरवरी नूं एनिवर्सरी तो एक दिन पहला। दीज कम्युनिकेशन सैट्स वर एक्टिव, उन्हां सारियां शहरां दे नाम उन्होंने दिते ने। सो उहदे तो वी आर वैल इक्विप्ड टू डील विद टैररिस्ट ईवन इफ दे पोजैस US मेड वैपन्स। हुण ऑलरेडी उन्होंने कहना शुरू कर दिता है कि भी ये जड़े ने वी हैव एन आइडिया दैट US वैपन्स इन अफगानिस्तान माइट हैव बिन हैंडड ओवर टू द टैरर आउटफिट्स इन पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर एंड लेटर ट्रांसपोर्टेड टू कश्मीर। हुण ये बड़ा जिहड़ी है वह घबराने वाली खबर होनी चाहिए है जे खबर ठीक है, क्योंकि गल कल्ली ये नहीं है, खबर तो किवें पहुँचे की है तो दुनिया भर च हथियारां दे जिहड़े समगलर ने जिथे मर्जी तुसीं डिलीवरी लै लो जिथों मर्जी वेच दिओ, लेकिन इन्हां दे कन्न शायद खड़े नहीं होए जां होणगे कि अफगान फौज अपने आप नूं लेटेस्ट लैवल दे उत्ते ऑर्गेनाइज़ कर रही है। और एक जिहड़ी उन्हां ने अपनी फौज दी यूनिट बनाई है जां एक ग्रुप बनाया उहदा नाम उन्होंने रख्या पानीपत फोर्स। हुण पानीपत तो तुसीं अंदाज़ा लाओ की है, उही पानीपत उही अहमद शाह अबदाली उही मराठे पेशवा मराठियां दी फौज, ते पानीपत दे विच अबदाली ने उन्हां दी जिहड़ी है वह चंगी तरह जिहड़ा उन्हां दा लक तोड़िया। तो हुण अदरवाइज़ तो कोई पानीपत शहर अफगानिस्तान च तो नहीं रहिंदा, पानीपत चों विक्टरी निकली, अहमद शाह अबदाली जिहड़ा वह विक्टोरियस होकर निकलिया और उन्हें मराठा साम्राज का एंड किया। तो जे ये है तो फिर ये बावजूद कि ये डेंजर जो उत्ते तलवार लटक रही है और इन्हों नज़र नहीं आ रहा, तो फिर रब
ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਭਲਾਈ ਕਰੇ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਾਥ ਲੈਣੇ ਬ੍ਰੇਕ ਵਿਊਅਰਸ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ